ये सडनली से अपने क्लास में लाइट कैसे कट गया? अच्छा ही है, पढ़ाई नहीं होगा। तबला बजाओ सब। श्रुति, what are you doing? Making noise in class? Playing tabla? No ma'am, whole class was doing. अच्छा nice, when whole class studies then you don't study Shruti. लाइन भी अभी आना था। हे भगवान प्लीज लाइन चला जाए, लाइन चला जाए, लाइन चला। यस, आज पढ़ाई नहीं होगा क्योंकि बस लाइन जा रहा है आ रहा है। हम बाहर गए थे, तुम लोग को पता है कितना सारा इलेक्ट्रीशियन आया हुआ है, कुछ कुछ ठीक कर रहा है। आज तो यार मौज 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 मौज।